Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना सृष्टि है लघुचाप एपटे राज्य में 2 दिन प्रबल वर्षा नहीं संभावना तेज जाना संपूर्ण अपडेट कौन सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल रे नुआ ही वीडियो देखुछन्ते पूर्व केबी सब्सक्राइब करनाती तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजाय रखिथांतु तेबे आज राज्यर पाग बदलिबो पश्चिमांचल प्रभाव में राज्य में 2 दिन स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा हेबो आज और आसंता काली ओडिशार केतेक स्थान में वर्षा संभावना नहीं आकलन कर जायछि एने पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना दिया जायछि आसंता 10 तारिख रु पुणी पागरे हेबो बड़ परिवर्तन एपटे माड़ी आसुछि जाड़ प्रबल शीतर थरिबो भारत तेबे एही सब राज्य को अलर्ट जारी कला पाणीपाग विभाग तेज खसब पारद प्रबल शीतर थर उत्तर भारत एने अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान अनुଯାयी डिसेम्बर 10 रु डिसेम्बर 14 मध्य सीवियर कोल्ड वेव नहीं अलर्ट जारी कर पंजाब हरियाणा दिल्ली और उत्तर प्रदेश किसी अंचल लोक सतर्क रहा कहुଯାଇଛି प्रबल ठंडा सहित कुहुड़ीर प्रभाव देखा मिल तेज आज और आसंता काली दिल्ली और यार आखपाख अंचल आकाश मेघ रहीपे हालका वर्षा होईपारे बर्तमान दिल्लीर सर्वनिम्न तापमात्रा 7 डिग्री सेल्सियस रही आसंता काली तापमात्रा आहरी 3 डिग्री सेल्सियस खसीपे हिमालय में तुषारपात और पश्चिमांचल जो दिल्ली समेत समग्र उत्तर भारत में शीत बढ़ सहित डिसेम्बर 9 और 10 में उत्तर भारत अनेक अंचल में घन कुहुड़ी होवार संभावना रही जहाद्वारा साधारण जीवन प्रभावित होपे उत्तर भारतर समतल अंचल सबुठ अधिक ठंडा हरियाणा में रेकर्ड कर सर्वनिम्न तापमात्रा 4.7 डिग्री सेल्सियस पहुंची एपटे राज्य में नहीं शीत अधिकांश जिले में घन कुहुड़ी सतर्क सूचना डिसेम्बर में शीत गायब तेज शीतर ब्रेक देछि वर्षा डिसेम्बर मास 9 तारिख है किंतु चलित वर्ष शीत नहीं सब वर्ष यही समय राज्य में शीत लहरी अनुभूत होता है किंतु बंगोपसागर बारंबार सिस्टम ए वर्ष हाड़भंगा जाड़ छाड़ू सामान्य शीत भी नहीं तेज राज्य में अधिकांश जिले में एवं स्वाभाविक तुलन में 2 ରୁ 3 डिग्री उपर रही पारद फल शीत दिन में भी फैन तले शोक बाध्य होती लोके एपटे लघुचाप प्रभाव आसंता 24 घंटे नयगढ़ जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा भद्रक पुरी गंजाम खोर्धा कोरापुट कंधमाल सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा और केन्दुझर गोटे 2टी स्थान में हल्का मध्यम धरणर वर्षा हेबार संभावना रही।